आज तो स्नो स्टॉर्म आ रहा है यूएस की 30+ स्टेट्स में, लेकिन स्टॉर्म से पहले ये केओस क्यों मच गया? हाँ जी, केओस क्यों मच गया? दिस इज डे 96 इन द यूएस। आज तो मैं ऑफिस से निकल के सीधा चला गया पास ही एक ग्रोसरी स्टोर पे। वहाँ पे तो रश ही इतना था कि पार्किंग ही ना मिले। फाइनली आई फाउंड अ स्पॉट एंड देन मैं शनक्स के अंदर चला गया। मैंने वहाँ से पानी एंड टोमेटोज लेने थे, लेकिन जैसे ही मैं अंदर गया देखा तो भाई टमाटर तो थे ही नहीं, और उसके अलावा ब्रेड, वेजिटेबल और बहुत सी चीजें खत्म हो चुकी हुई थी। इवन के पानी भी मुक चुका हुआ था, और मुझे समझ नहीं आ रही थी कि why people are storing a lot of food. Is it going to be the end of the world? खैर एक ही चीज स्टॉक में थी और वो थी अल्कोहल। अस्तगफिरुल्लाह, हराम। एनीवे डिसअपॉइंट होके बाहर निकला तो आसमान की तरफ देखा तो आई रियलाइज कि समथिंग बिग इज कमिंग। खैर शाम को फिर मैं वॉलमार्ट चला गया कि शायद वहां से कुछ मिल जाए, लेकिन गैस व्हाट, टमाटर तो वहां पर भी नहीं थे। ओ भाई, पूरे के पूरे रैक्स खाली पड़े हुए थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मुझे पानी मिल गया। एनीवे दिस वाज द calm बिफोर द स्टॉर्म एंड हियर द स्टॉर्म कम्स। ओहो, अल्लाह खैर ही करे। अब जल्दी से फॉलो कर दें एंड इंशाल्लाह I'll see you guys in the next video.